हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो यार एक हफ़्ता गुजर गया पिछला व्लॉग बनाए हुए और खांसी तो ठीक हो ही नहीं रही तो व्लॉग तो बनाना है ना। तो मैंने आपसे जो बात की थी कि मैं एक अनबॉक्सिंग सी वीडियो बनाऊंगा अपने मोबाइल की। अनबॉक्स तो कब का कर लिया, लेकिन फिर भी थोड़ा इम्पैक्ट बनाने के लिए। तो बस आप सेल फ़ोन का लेवल चेक करें। हाँ तो यार करते हैं अनबॉक्सिंग का आगाज़। कंपनी का नाम है वन प्लस और ये है वन प्लस का 6T। अबे भाई मोबाइल तो अंदर रखा ही नहीं ये फ़ोन है वन प्लस 6T। अनलॉक द स्पीड, ये वाला। वैसे तो ये पावर डाउन है, लेकिन मैंने इस पर स्टिकर आपके लिए लगाए हैं दोबारा से। तो ये रहा है, ये इसकी फ्रंट साइड है। तो इसके 8 गीगाबाइट्स ऑफ रैम है इसकी और स्नैपड्रैगन 845। पावर डाउन है। स्क्रीन के अंदर फिंगरप्रिंट है और बड़ी लेविश किस्म की चीज़ है। तो इसको छोड़ते हैं, बाकी चीज़ों में देखते हैं क्या कुछ है। ये है इसका, इसके अंदर एक बुकलेट है। बुकलेट अब हमारे इतने काम की नहीं है, छोड़ते हैं इसको परे। ये बिल है और ये इसकी बाकी एसेसरी वगैरह हैं। तो ये सारा कुछ मैंने ये रखा हुआ है। ये चार्जर है और ये इसकी डाटा केबल है। 18 वाट फास्ट चार्जर है और मैंने ये लिया है जी इतने का। तो जो बनते हैं पाकिस्तानी तकरीबन 87,000। काफ़ी एक्सपेंसिव है लेकिन चीज़ वर्थ इट है। तो बस इसमें ये और ये कमाल की बात ये है, केस फ्री आता है, प्रोटेक्टर लगा हुआ आता है और बहुत ही ज़्यादा आला किस्म के। तो जो लास्ट व्लॉग मैंने बनाया था, मैंने इसी से बनाया था। स्पीड इसकी बहुत ज़्यादा है। तो मैं एक अद्दा इसका क्या कहूँ, मैं कैमरा भी मैं दिखा देता हूँ कैसे है। इसकी ब्राइटनेस तेज़ करते हैं। एक कैमरे से दूसरे कैमरे पे जाया भी नहीं जा रहा। तो बहुत ही ज़्यादा कमाल चीज़ है। स्पीड वाइज तो मोस्ट फास्टेस्ट चीज़ है। ये देखें, रिफ्रेश रेट बहुत ज़्यादा तेज़ है स्क्रीन का। तो ये सब कुछ है और बाकी कोई बात मेरे पास आज बताने के लिए नहीं है। मैट ब्लैक कलर है इसका। ये जो ग्लॉसी लुक आ रही है, सारा ग्लॉसी ब्लैक, पता नहीं मैट ब्लैक क्या है इसका। और ये जो रेड कलर का इसमें बनाता है, ये इसका आइकॉन है। और हैव यू सीन दिस थिंग, अल्हम्दुलिल्लाह फॉर एवरीथिंग, ऑलवेज से। तो बस यही थी अनबॉक्सिंग वीडियो इसके अंदर और कुछ तो नहीं है। लेकिन अब मैं इससे 2-3 आपको सिनेमैटिक आला से दिखा देता हूँ, थोड़ा लेवल चेक हो जाएगा और फन हो जाएगा। बस इसका एक और बड़ा मसला है, ये देखो, अपनी मर्जी से चलता रहता है, सुनता ही नहीं। नीचे ना गिर नीचे जा रहा जादू है भाई, जादू फुल टाइम। तो ये भी एक चीज़ है।
तो यार ये था मेरा मोबाइल नए वाला, जो आपने देख लिया सारा कुछ। तो पिछले सारे व्लॉग, पिछला पूरा व्लॉग मैंने इसी से बनाया था। तो अगर आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब और सारी कॉम्प्लीमेंट्री बातें हैं। तो बस आज के लिए इतना ही कुछ था, और अपना ख्याल रखें, अपने जानने वालों का ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। और टिल देन टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ और अल्लाह हाफ़िज़।